I don't have clothes. इसकी हालत देखो। पानी दे दो। मेरे कुरकुरे मत खाओ। तो मैंने अभी एक मूवी देखी थी, मैं यहाँ पे लगा दूँगी, वो मूवी आप देख सकते हो। मतलब बहुत ज़्यादा अच्छी थी वो, इंटरेस्टिंग थी एंड मुझे बहुत अच्छी लगी। मे बी आपको भी अच्छी लगेगी, तो जाके आप देख सकते हो वो मूवी। एंड अभी मैं थोड़ा रिकॉर्ड करूँगी अपनी दूसरी वीडियो के लिए, क्योंकि वो मैंने डाली नहीं है, मैंने 2 दिन पहले रिकॉर्ड करी थी, तो अब डालूँगी इसको। एडिटिंग करनी है और अपलोड भी करनी है, तो उसको पहले करते हैं। I just done my shooting and let me show you my room. हालत देखो भाई, ये मेरा है जुगाड़ू स्टैंड। These are clothes जो मैंने भी ट्राई ऑन करे हैं। सो हाँ, अब मुझे कपड़े भी चेंज करने हैं। Look at the time guys, 1 घंटा हो गया मुझे बस थोड़ी सी वीडियो शूट करने में, 5-10 मिनट की वीडियो शूट करने के लिए। सो गाइज आई एम थिंकिंग कि वाई नॉट टू स्टार्ट न्यू प्रोजेक्ट, क्योंकि ना मुझे वो स्कार्फ बनाने में भी काफ़ी टाइम लगेगा एंड आई वांट टू मेक समथिंग न्यू। सो मैं बैग बनाने वाली हूँ, तो मैं आप लोगों को दिखाने वाली हूँ। नाउ आई एम स्टार्टिंग टू मेक अ क्रोशे बैग एंड स्टार्ट इट। आई हैव ओनली 1 क्रोशे हुक, इसलिए
सब चीज़ मैं इसी हुक से बनाती हूँ। इन फ्यूचर जब मैं थोड़ी और टैलेंटेड हो जाऊँगी इन क्रोशे तो मैं और हुक ख़रीदूँगी, बट अभी मैं इसी से काम चलाती हूँ। मैं बोलती भी नहीं हूँ ख़रीदने के लिए बिकॉज इट्स वेस्ट ऑफ मनी फॉर मी, दैट्स माई ओपिनियन गाइज। तो या I use only one hook for making multiple projects. I'm gonna see tutorial. ये मैंने डाउनलोड करके रखा है tutorial. There is tutorial this one. करने वाली हूँ, बनाने वाली हूँ और आपको दिखाने वाली हूँ। Today we're crocheting a bobby 100% cotton yarn. 90 chains. This is my first time I made bubble. This is like trending right now. This is trending right now. Now मुझे निकालना पड़ रहा है because I do something wrong. तो मैं आपको अपनी जिंदगी का एक निजी दिस इज़ माई प्रोजेक्ट। मैंने अभी तक यहाँ तक ख़त्म कर लिया है एंड नाउ इसके आगे मैं कल करूँगी। अभी 11 बजने वाले हैं और मेरे को वीडियो भी एडिटिंग करनी है अभी, तो अब कल करूँगी मैं इस काम को पूरा, कल करूँगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई व्लॉग। अगर आपको ब्लॉग अच्छा लगा लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करना एंड thank you for supporting me. Your one view like made a day. Bye bye.